अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू हुनैर इंडस्ट्रियल सेविंग मशीन। व्यूवर्स जी, हम आज आपके लिए जोकी की 781 ताइवान की मशीन लेकर आए हैं। ये इस टाइम हमारे पास शॉप पर सेल के लिए अवेलेबल है। ये आप इसकी मुकम्मल कंडीशन देख सकते हैं। ये जो ताइवान की होती है ना, ये रीपेंट होती हैं, रीकंडीशन होती हैं, ठीक है। ये आप इसकी मुकम्मल कंडीशन देख लें, बिल्कुल साफ़। और इंपोर्ट का हेड है, हमारी खुद की जो है वो इंपोर्ट है। तो ये आप इसकी मुकम्मल कंडीशन देख लें। इसका कवर भी खोला हुआ है सिर्फ इसीलिए कि आपको मुकम्मल जो है ना वो कंडीशन मैं दिखा सकूं, ठीक है। ये इसका बैक टॉप है, ये आप खोल कर तो आप ये देख सकते हैं, बिल्कुल साफ़ हेड, इंपोर्ट का हेड है, ठीक है जी। 781 ताइवान काज मशीन। इसके साथ ये हमने जो है ना टेबल है, और ये इसका स्टैंड है। ये हम भारी वाला जो है ना स्टैंड लगा कर देते हैं, अच्छे वाला जो होता है। ये आपको इंशाल्लाह ताला हमारी शॉप पर जो है वो, ये आपको इस पुली सेट देख लें, ये आपको इंशाल्लाह हमारी शॉप पर जो है ना मिल जाएगा सेल के लिए। जो भाई भी इंटरेस्टेड हो वो हमारे साथ व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।